शशि मैडम स्टार्ट कर दीजिए। ओके लाइन। नमस्कार, गुड मॉर्निंग। आई टेक दिस एज एन अपॉर्चुनिटी टू वेलकम यू ऑल ऑन बिहाफ ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ जूलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी एंड इंटरनल क्वालिटी एश्योरेंस सेल ऑफ गवर्नमेंट गर्ल्स पीजी कॉलेज उज्जैन, अ सेंटर फॉर एक्सेलेंस एंड ए ग्रेडेड बाय नेक इन टू साइकल्स। Zoology and Biotechnology Department has been organized 7-day national e-awareness program on wildlife conservation in India, the changing paradigm, under the aegis of Madhya Pradesh Higher Education Quality Improvement Project, that is a part of World Bank scheme. We are celebrating the commencement of the 6th day. Since last 5 days, many eminent speakers have been shared their researches and knowledge on various topics with us, and we have witnessed very succinct and informative speeches and presentations. In brief, I should say that we have come to know that wildlife conservation refers to the practice of protecting wild species and their habitats in order to maintain healthy wildlife species and restore, protect, or enhance natural ecosystem. By conserving wildlife, we ensure that future generation can enjoy our natural world and the incredible species that live within it. To help protect wildlife, it is important to understand how species interact within their ecosystem and how they are affected by environmental and human influences. Here I would like to recite a few verses. सभी को है प्यारे अपने प्राण, फिर चाहे वन्य प्राणी हो या इंसान। पारिस्थितिकी में है इनका अहम योगदान, मत बनो नादान, ना लो इनकी जान। वन्य प्राणी है जंगल की शान, हमें होना चाहिए इन पर अभिमान। जब रखेंगे जीवों का ध्यान, तभी तो देश बनेगा महान। टुडे डॉक्टर गोपाल शर्मा इज विद अस एज एन ऑनरेबल स्पीकर। ही इज गोइंग टू टॉक टू अस अबाउट फ्रेश वाटर डॉल्फिन कंजर्वेशन इन इंडिया। आई वुड लाइक टू इनवाइट डॉक्टर के कुंभकार, असिस्टेंट प्रोफेसर बॉटनी, गवर्नमेंट गर्ल्स पीजी कॉलेज उज्जैन, टू इंट्रोड्यूस अवर डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट स्पीकर। It's over to you, Dr. Kumbhakar. Thank you. Kumbhakar sir, aap mic ko unmute kijiye. Mic ko unmute kijiye. Ji, theek hai. Ji, ji. Wapis mute ho gaya. सर माइक को अनम्यूट कीजिए। यस, एम आई ऑडिबल मैडम? जी हाँ, जी सर, जी सर। ओके, जी जी जी। हेलो। हाँ सर, स्टार्ट कीजिए सर, आपको आवाज नहीं आ रही। यस यस। Respected guests, organizer, and all of the participants, I am going to give a brief introduction of Dr. Gopal Sharma. Dr. Gopal Sharma was born at Koravan village of Nalanda, Bihar. He qualified National Merit Scholarship Exam and admitted to SS Academy, Ekanagar Sarai, Nalanda. He passed UG and PG from Patna Science College, which is the most prestigious college of Bihar. He completed his PhD on the ecology of gangetic dolphin under the supervision of Padma Shri Professor R.K. Sinha, the dolphin man of India. His research area is scattered from Haridwar to Ganga Sagar.
the research work done by Dr. Sharma is so vast and covered many aspects of life science, that is wetland of Bihar, various rivers like Ganga and Kosi in Bihar, Sundarban, Swarnarekha and Damodar in Jharkhand, Hooghly in West Bengal. Dr. Sharma got published more than 40 research papers on river dolphin, water birds, aquatic macrophytes and invertebrates. He has also published 13 books related to mollusca, annelids, crustacea, aquatic macrophytes, birds, biodiversity, reptiles and dolphins, etc. Presently, Dr. Sharma is the member of Working Committee of Conservation of Gangetic Dolphin, National Ganga River Basin Authority. And he is also a member of Eco Task Force of Government of India and member of Bihar Wetland Committee of National and State Government. Recently, Dr. Sharma is nominated as Interim Director of National Dolphin Research Center, Patna, and also he acts as a Joint Director of Geological Survey of India, Gangetic Plain Regional Center. He is also the in charge of Regional Office of Bihar and Jharkhand. Apart from this, the total personality of Dr. Sharma is not covered in the words, and I would like to invite Dr. Sharma on dais for his valuable lecture, and over to Dr. Sharma. Thank you. शर्मा सर, आप अपना माइक को अनम्यूट कर दीजिए। कर रहा हूँ, मैं पहले अपना स्क्रीन शेयर कर लूँ। जी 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 सर पीपीटी शेयर नहीं हुआ गया। मैं तो कोशिश कर रहा हूँ। टाइम बहुत डिफिकल्ट है ये सब। मेरा स्क्रीन दिखाई नहीं पड़ रहा है इसमें। सर आपका आ रहा है फिर चला जाता है, नेटवर्क इशू तो नहीं है सर? ना ना, नेटवर्क तो ठीक है मेरे का। जी, आके फिर एकदम जा रहा है। हाँ, अब आ रहा है। हाँ जी, दिखाई पड़ रहा है मेरा स्क्रीन? हाँ। शिवा मैडम, सर इसको मिनिमाइज कर दीजिए।
आ गया? हाँ जी सर, जी सर, जी बिल्कुल। ओके जी सर, स्क्रीन इज विजिबल? हाँ जी जी। ओके ओके ओके। सो रिस्पेक्टेड डॉक्टर लीना लखानी मैडम, डॉक्टर शशि जैन, डॉक्टर कमल किशोर कुंभकार एंड ऑल द पार्टिसिपेंट्स हु इज पार्टिसिपेटिंग इन दिस वेबिनार, आई एम डॉक्टर गोपाल शर्मा वर्किंग एज ए साइंटिस्ट इन द डिपार्टमेंट ऑफ जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया अंडर मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज। आई एम वर्किंग हियर सिंस लास्ट 17-18 ईयर्स व्हेन आई जॉइंड दिस डिपार्टमेंट इन 2004 एज ए साइंटिस्ट बी फ्रॉम द यूपीएससी एंड फ्रॉम दैट वेरी डे आई एम वर्किंग हियर इन पटना। So, since I am working in Geological Survey of India, I have to work on all the species, but I have a very intimate interest on the Ganga dolphin, which is a marine animal, and I will discuss on this animal, the conservation and all the threats and what we are doing, everything I will discuss with you. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड नो दैट दिस इज ए सिटैसिया, ये मरीन मैमल है जो कि कभी किसी समय में वोल्केनिक इरप्शन हुआ होगा। एक्चुअली जहां हम रह रहे हैं ये टेथिस सागर हुआ करता था 230 मिलियन ईयर्स एगो। उस समय इस जगह पर जब टेथिस सागर हुआ करता होगा तो उस समय समुद्र के में जो भी व्हेल्स एंड डॉल्फिन एंड पॉर्पोइज रहे हुए होंगे उन पॉर्पोइस एंड डॉल्फिन्स एंड व्हेल्स का अवशेष जब टेथिस सागर धीरे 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 जब समाप्त होता गया और इंडियन सब कॉन्टिनेंट का जब इरप्शन हुआ टेक्टोनिक पीरियड में, तो उस समय ये मरीन डॉल्फिन्स एंड मरीन व्हेल्स एंड मरीन पॉर्पोइजेस जो अधिक पानी में रहने वाले थे वो तो समुद्र में रह गए, लेकिन जो कम पानी सैलो वाटर में रहने वाले थे वो इधर ही रह गए। और ये सिटैसिया जो कि समुद्र में मिलता है और मैमल्स होता है जिसमें आप बड़े बड़े व्हेल्स को देखते हैं और पॉर्पोइस को देखते हैं और समुद्र के डॉल्फिन को देखते हैं, उन्हीं में से एक स्पीसीज हमारे भारत के नदियों में रह गया। और भारत के नदियों में रह गया तो ये जैसे जैसे पानी मरीन वाटर से फ्रेश वाटर में जब कन्वर्ट हुआ तो फिर ये इसका एडेप्शन हो गया, एडॉप्ट कर गया इस नेचर में। और इस नेचर में आने पर मैमल्स के जो कैरेक्टर्स हैं वो भी थोड़े चेंज हो गए। वो क्या क्या होते हैं मैमल्स के कैरेक्टर, सभी आप लोग जूलॉजी के स्टूडेंट्स हैं और जूलॉजी के जो स्टूडेंट न भी हैं उनको भी पता है कि स्तनधारी प्राणी के क्या चरित्र होते हैं, क्या कैरेक्टर्स होते हैं। सबसे पहले तो वो वार्म ब्लडेड होते हैं। एनिमल्स कैन मेंटेन अ बॉडी टेम्परेचर हायर देन देयर एनवायरमेंट, जैसे बर्ड्स एंड मैमल। हम जैसे जैसे टेम्परेचर घटता है बढ़ता है उस तरह से हम अपने बॉडी टेम्परेचर को आगे पीछे करते रहते हैं, लेकिन रेप्टाइल्स केस में नहीं होता है, इसीलिए वो हाइबरनेशन में चला जाता है। मैमल जो होता है ये हमेशा हवा में सांस लेता है और इनके शरीर पर छोटे छोटे फर होते हैं, छोटे छोटे रोए होते हैं, और ये छोटे बच्चे को जन्म देते हैं। ये अंडे नहीं देते मैमल्स, वो चाहे मरीन मैमल्स हो चाहे फ्रेश वाटर मैमल्स हो। फीमेल हैव मेमरी ग्लैंड्स दैट प्रोड्यूस मिल्क फॉर देयर यंग्स, इनकी जो मादा होती है उनके पास मेमरी ग्लैंड होते हैं, अस्तन होते हैं जिससे वे अपने छोटे बच्चे को, जो यंग बच्चे होते हैं, जो नियोनेट होते हैं, दूध मुहा बच्चे होते हैं, उनको ये दूध पिलाती है। व्हेल्स एंड डॉल्फिन्स एंड पॉर्पोइसेस आर सिटैसियंस, दिस इज ऑल एक्सक्लूसिवली सिटैसियन एनिमल्स which are surviving in the marines, but मैंने आपको कहा कि जब टेथिस सागर यहाँ से निकला तो कुछ कुछ एनिमल्स यहाँ रह गए और ये एनिमल ही हमारे यहाँ जो मिलते हैं इनके अवशेष मिलते हैं पहाड़ों में, खास करके आप जब हिमाचल में जाएंगे तो वहाँ पर आपको बहुत पुराने अवशेष मिलेंगे जो कि समुद्री एनिमल्स के। तो आखिर ये जिस समय हिमालय नहीं बना था उस समय यहाँ पर टेथिस सागर था, और जब टेथिस सागर था तो ये हमारे जो एनिमल जो आज हमारे गंगा में हैं जिनका नाम डॉल्फिन है वो कभी उस जमाने में समुद्र में रहा करते थे। अब देखिए कुछ चीजें मैं आपको बताना चाहता हूँ, जूलॉजी के जो छात्र हैं उनको ज्यादा ये समझ में बात आएगी। कन्वर्जेंट इवोल्यूशन स्ट्रीम लाइनिंग, कन्वर्जेंट इवोल्यूशन इज द प्रोसेस बाई विच अनरिलेटेड स्पीसीज
इन्वॉल्व सिमिलर फिजिकल कैरेक्टर्स बिकॉज दे हैव सिमिलर लाइफ स्टाइल. जब इनका लाइफ स्टाइल सेम है लेकिन अलग अलग स्पीसीज हैं, इसीलिए इनका स्ट्रीमलाइनिंग अलग अलग होता है. वेल्स एंड डॉल्फिन पॉर्पोइजेस अलग अलग हम उस परिस्थिति में करते हैं जब हम एक तो फिजिकली उनको देखते हैं और बाहर से जब उनका साइज, वेल्स जो है साइज में सबसे बड़े होते हैं, हजार हजार टन के होते हैं, लंबाई भी लगभग 250 मीटर 300 मीटर तक होता है. डॉल्फिन उससे छोटे होते हैं और पॉर्पोइज तो सबसे छोटे होते हैं. हम आपको उसकी तस्वीर भी दिखाएंगे आगे चल करके. इनमें जो टेम्परेचर मेंटेन करने का होता है शरीर में, ब्लबर्स होता है, एक बहुत ही मोटा बसा होता है इनके शरीर में और ये टेम्परेचर को मेंटेन करते हैं. जाड़ा में इनको जाड़ा नहीं लगने देता है, ठंडा गर्मी में इनको गर्मी नहीं लगने देता है. इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है सिटेशियन नोस्ट्रिल्स, जिनको नाक हम बोलते हैं, आर ऑन द टॉप ऑफ द हेड. क्यों? क्योंकि पानी के अंदर जब ये रहते हैं तो पानी के बाहर में आकर के, आपको मैंने बताया कि मैमल्स का कैरेक्टर है कि वो हवा में सांस लेंगे, चाहे वेयर इट मे बी मरीन एक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल, उनको हवा में आकर के सांस लेना. तो इन सब चीजों को देख करके हम ये कह सकते हैं कि इनके जो माथे पर टॉप ऑफ द मेलोन, यहाँ पर जो इनका नोस्ट्रिल है, ये फॉर्मिंग सिंगल और डबल ओपनिंग कॉल्ड द ब्लो होल, जिनके द्वारा ये सांस लेते हैं, ब्लो होल के द्वारा. और मैं थोड़ी सी जानकारी दे दूं कि देयर आर 90 स्पीसीज ऑफ सिटेशियन. सिटेशियन के 90 स्पीसीज हैं लगभग वो पूरे ब्रह्मांड में. ऑल आर मरीन एक्सेप्ट 2 to 3 स्पीसीज ऑफ फ्रेश वाटर डॉल्फिन, जिसकी बारे में हम चर्चा करेंगे. सिटेशियन आर डिवाइडेड इंटू 2 ग्रुप्स. एक तो टूथेड व्हेल्स होते हैं, वैसे व्हेल्स जिनके मुंह में, जिनके स्नाउट में दांत होता है, और वैसे व्हेल्स जिनके मुंह में या स्नाउट में दांत नहीं होता है, वो सिर्फ जाल होता है, फिल्टर फीडिंग व्हेल्स कहलाते हैं. वो नेट होता है उनके मुंह में जिससे वो अपने भोजन को प्राप्त करते हैं. अब हम सबसे पहले आते हैं कि डॉल्फिन, जिसकी चर्चा हम अभी करने जा रहे हैं, जो हमारे राज्य में मिलता है और हमारे देश में मिलता है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ है. एक तो देख लीजिए फ्रेश वाटर डॉल्फिन, जिसकी चर्चा हम करने जा रहे हैं, गंगेटिक डॉल्फिन, जिसको हम भारत में या बिहार में सोस बोलते हैं. एक तो पूरे इंडिया के जो नॉर्दर्न सेंट्रल नॉर्दर्न में जो नदियाँ हैं, खास करके गंगा और इसकी सहायक नदी, और इधर आसाम में जो ब्रह्मपुत्र है इसमें ये मिलती है. दूसरा स्टेट है नेपाल और तीसरा स्टेट है बांग्लादेश. ये तीनों जगह के छोड़कर के चौथे जगह पर ये कहीं नहीं जाता. द इंडियन सबकॉन्टिनेंट में इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, ये तीन कंट्री ऐसे हैं जहां पर ही सिर्फ ये डॉल्फिन मिल पाते हैं और जगहों पर नहीं मिलती. फ्रेश वाटर डॉल्फिन ऑफ द वर्ल्ड की चर्चा अगर हम करते हैं तो एक तो हमारा इंडिया में मिलता है, जिसको हम सोंस बोलते हैं, डॉल्फिन, गंगेटिक डॉल्फिन बोलते हैं. एक मिलता है इनिया जियोफ्रेंसिस, ये बोटो कहलाता है, जो लैटिन अमेरिका में मिलता है. ये भी वहाँ के मीठे पानी में रहता है, जिसे वहाँ स्थानीय भाषा में हम इसको बोटो बोलते हैं. दूसरा लेपोटिस वेक्सिलिफर, जो कि चाइना के नदियों में पाई जाती थी, लेकिन इतना प्रेशर यहाँ पड़ा, यहाँ इतना थ्रेट्स इस पर ज़्यादा हुआ कि ये ऑफिशियली एक्सटिंक्ट हो गए 2006 में. और तीसरा जो स्पीसीज है वो है प्लाटानिस्टा माइनर, जिसे हम गुलान बोलते हैं, ये भी इंडेंजर्ड कैटेगरी में है. और चौथा जो हमारे भारत में मिलता है वो है प्लाटानिस्टा गंजेटिका, जिसे हम सुसु बोलते हैं, ये भी इंडियन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत इनडेंजर स्पीसीज घोषित किया गया. मैं अभी ये लेक्चर शुरू होने के पहले मैडम से मैं बात कर रहा था कि भारत में 5 अक्टूबर 2009 को हिस्टोरिकल डे फॉर इंडियन डॉल्फिन्स मनाया जाता है, दैट इज फॉर डिक्लेरेशन ऑफ दिस डॉल्फिन एज ए नेशनल एक्वेटिक एनिमल ऑन 5 अक्टूबर 2009. एंड 2009 के बाद 2012 से बिहार सरकार के माननीय चीफ मिनिस्टर ने ये डिसाइड किया कि हम हर एक साल 5 अक्टूबर को एवरी ईयर हम डॉल्फिन डे के रूप में मनाएंगे. एंड फ्रॉम दैट वेरी डे 2012 से 5 अक्टूबर को हम लोग डॉल्फिन डे मनाते हैं. इस डॉल्फिन डे में हम करते क्या हैं?
एक दिन तो हम लोग साइंटिफिक लेक्चर कराते हैं, वर्कशॉप कराते हैं, इंटरेक्टिव प्रोग्राम होता है जिसमें भारत के लोग आते हैं, नेपाल के लोग आते हैं। अभी तो अभी अभी हम लोग ऑनलाइन कर रहे हैं, लेकिन कभी पीछे 16 में 17 में हम लोगों ने फिजिकल भी वर्कशॉप किया है और इंटरनेशनल वेबिनार किया है जिसमें इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, इस बार भी हम लोग इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश के लोगों को बुलाया, वहाँ के इमिनेंट साइंटिस्ट को बुलाया ऑनलाइन, और एक पाकिस्तान के जो डॉल्फिन है जो कि अभी ऑफिशियली एक नया स्पीसीज बनाया गया है जिसको मैंने आपको बताया प्लैटानिस्टा माइनर, जिसको हम भुलान बोलते हैं पाकिस्तान में, उस पर मैडम गिल ब्रॉली जो कि यूके की साइंटिस्ट हैं, वो उन्होंने पीएचडी किया है और उनका पूरा उन्होंने बायोलॉजी, डिस्ट्रीब्यूशन, माइग्रेशन, एवरीथिंग उन्होंने काफ़ी लंबा लगभग 20 वर्षों का उनका अनुभव है, वो भी हम लोगों के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं। तो ये 5 अक्टूबर को हम लोग लगभग हर एक वर्ष एक बड़ा कार्यक्रम बनाते हैं, एक बहुत ही उत्सवी माहौल रहता है, पूरा फेस्टिव माहौल रहता है जिसमें हम अपने नॉलेज का, अपने रिसर्च का एक्सचेंज करते हैं अमंग द साइंटिस्ट। एंड सेकंड डे 6th अक्टूबर ऑफ एवरी ईयर हम लोग मछुआरों के साथ उनका इंटरेक्शन करते हैं। जब मछुआरे हमारे जब जागरूक हो जाएंगे तो डॉल्फिन के कंजर्वेशन में बहुत बड़ा सहयोग मिलेगा। ये भारत सरकार का नोटिफिकेशन है 10 मई 2010 को, जब 2009 में जब डिक्लेयर हुआ था ये नेशनल डॉल्फिन एक्वेटिक एनिमल, तो उसके लिए एक साल बाद एक नोटिफिकेशन आया जिसको हम लोग अधिसूचना कहते हैं, भारत सरकार के मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज ने एक नोटिफिकेशन निकाला था। डॉल्फिन डे जब हम लोग सेलिब्रेट करते हैं तो उसमें मुख्यमंत्री जी बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, और बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने के पीछे कारण यही है कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने ही इस एनिमल को नेशनल एक्वेटिक एनिमल बनाने में बहुत मदद की थी। और इस पीरियड में हम यूनिवर्सिटी एंड कॉलेज के टीचर्स, प्रोफेसर, स्टूडेंट एंड रिसर्चर को इन्वाइट करते हैं जस्ट फॉर इंटरेक्शन, जस्ट फॉर गिविंग देम द नॉलेज हाउ द डॉल्फिन इज सर्वाइविंग एंड हाउ वी आर कंजर्विंग द एनिमल्स। और उस कभी कभी हमारे फंक्शन में माननीय मुख्यमंत्री भी आते हैं और हमें सपोर्ट करते हैं। व्हाई डॉल्फिन इज सो इम्पॉर्टेंट, अब हमारे और सभी के दिमाग में जो इसके बारे में नहीं जानते हैं पूछते हैं कि भाई इतना डॉल्फिन क्यों इतना इम्पॉर्टेंट है, डॉल्फिन के बारे में पूरा देश जो है लगा हुआ है, आखिर कारण क्या है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि डॉल्फिन इज ए रिवर इन ए रिवर सिस्टम सो हेल्दी इको सिस्टम। आपको पता होना चाहिए और हमें भी जानकारी है कि जहाँ जहाँ डॉल्फिन रहता है वहाँ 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 की नदी, वहाँ का जो वातावरण है वो शुद्ध माना जाता है, और इसको हम लोग कहते हैं कि दिस इज द मिरर ऑफ द रिवर इकोसिस्टम। और दूसरी बात कि सबसे जो हमारा फूड चैन है, रिवर का जो फूड चैन, उस फूड चैन के सबसे अपेक्स में है ये एक्वेटिक फूड चैन में। सो इट प्रेजेंट्स इन द ग्रेटर नंबर, अगर ज़्यादा की संख्या में है तो हम कह सकते हैं कि वहाँ की पूरी जो फाउना डाइवर्सिटी है, एक्वेटिक बायोडाइवर्सिटी है, वो बैलेंस्ड है। ये डॉल्फिन के बारे में कहा जाता है इंडेमिज्म है, ये गैंजेज में मिलते हैं, ब्रह्मपुत्रा में मिलते हैं, और बांग्लादेश मेघना रिवर सिस्टम, इंडिया और बांग्लादेश के जो दो रिवर सिस्टम हैं गंगा ब्रह्मपुत्रा एंड मेघना रिवर सिस्टम, सिर्फ यहीं पर मिलता है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या है, दिस डॉल्फिन रीजन हैज प्रोबेबली डीजनरेटेड बिकॉज ऑफ द टर्बिड वाटर इन द रिवर्स ऑफ इंडियन सब कॉन्टिनेंट। ये एक हाइपोथीसिस है, अगर हम कहते हैं कि अगर डॉल्फिन ने अपना विजन खो दिया है, अपना अपना लेंस काम नहीं कर रहा है इनका, तो फिर इसके लिए हम रिस्पॉन्सिबिलिटी मानते हैं, रिस्पॉन्सिबल मानते हैं कि टर्बिड वाटर है, लेकिन टर्बिड वाटर में तो और भी बहुत सारे एनिमल रहे, अभी तक क्यों नहीं उनका डिजनरेट कर गया अभिजन, आँख उनका क्यों नहीं समाप्त हो गया। तो ये हाइपोथेटिकल है, इस पर रिसर्च करने की आवश्यकता है, जो कि हम लोग बाद में इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। प्लैटानिस्टा गंजेटिका के बारे में हम थोड़ी सी जानकारी देते हैं कि ये फील्ड में कैसे दिखाई पड़ता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दो सरफेसिंग है डॉल्फिन का, आइडेंटिफिकेशन इन द फील्ड, फील्ड में हम इसको कैसे पहचानें, स्टॉकी बॉडी होता है इसका, जस्ट लाइक लुक लाइक फिश, स्मॉल हेड, छोटा सा हेड होता है, और वह लंबा होता है पूरा शरीर, सिलेंड्रिकल बॉडी होता है, सिलेंडर वीक ऑफन लिफ्ट
लिफ्टेड क्लियर ऑफ द सरफेस, ये पानी के बाहर निकलता है तब ये दिखाई पड़ता है। लार्ज पैडल लाइक फ्लीपर, एक इनको तैरने के लिए फ्लीपर होता है जिसको फोर आर्म बोलते हैं, लार्ज पैडल लाइक फ्लीपर, और ये ग्रे कलर का होता है, ब्राउन इन कलर, लो ट्रायंगुलर डोर्सल फिन इनके मिलते हैं पीठ पर, और मे स्विम ऑन इट साइड, कभी कभी ये डोर्सल वेंट्रल तो ये मूव करते ही हैं, तैरते ही हैं, कभी कभी ये साइड से भी तैरते हैं, और साइड से जब तैरते हैं तो ये मोस्टली अपने खाना के खोज में, खाना को पकड़ने के लिए, खाना का आभास कैसे हो इसके लिए वो साइड स्विमिंग करते हैं। इनका प्रे जो है, इनका खाना मोस्टली स्मॉल फिशेज होता है, क्रस्टेशियंस होता है, और कभी कभी स्नेल्स भी इनके पेट में देखा गया है, और कभी कभी इमैच्योर इंसेक्ट लार्वल स्टेज जो होता है उसमें हम लोग, हमको उनको कंटेंट में मिला है। डॉल्फिन के बारे में मैं बायोलॉजी की मैं जब चर्चा करता हूँ तो आपको मैं एक सूचना दे दूँ कि जब फीमेल डॉल्फिन जब बच्चे को जन्म देती है तो 68 से 60 सेंटीमीटर जो बच्चा जन्मता है उसका लंबाई होता है, 3.5 से 4 kg वजन होता है, और एक बार में एक ही बच्चे को जन्म देती है इसकी मदर, और वो भी जनवरी टू जून। हालांकि पहले के जो काम ही किए गए हैं उसमें जनवरी टू जून बताया गया है, लेकिन हमने अभी भी इस बरसात में भी सितंबर के महीने में भी हमने छोटे बच्चे को देखा है, और ये छोटे बच्चे जो हैं हमको ऐसा लगता है कि ये छोटे बच्चे इसी माह में जन्मे हैं, इसलिए हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये सिर्फ जनवरी और जून में बच्चे को जन्म देते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जब बच्चा जन्म लेता है तो इस मदर के पास निपल होता है, जो स्तन जिसे कहते हैं, जब बच्चे को भूख लगती है तो बच्चे माँ से दूध मांगती है, और माँ इसकी जो है 6 महीने तक दूध पिलाती है। एक बार में एक ही बच्चे को जन्म देती है, और लगभग 3 से 4 साल के इंटरवल में। फीमेल का जो साइज होता है 2.5 मीटर से 2.7 मीटर तक होता है, और कहा जाता है कि फीमेल जो है मेल से थोड़ा बड़ी होती है, दिखाई पड़ती है, और मैक्सिमम साइज जो है 150 केजी का वजन का होता है, और 110 केजी भी हमने अपने आंखों से मेजर किया है, तौल करके देखा है, जो हमें जो डॉल्फिन मिला है। जेस्टेशन पीरियड लगभग 10 महीने का होता है, हमारे ह्यूमन बीइंग में 9 महीने का है, लेकिन इसके जो जेस्टेशन पीरियड है वो 10 महीने का होता है, और 6 से 10 साल के अंदर में फीमेल जो है रिप्रोडक्शन करने के लिए तैयार हो जाती हैं। मेल्स के साथ लगभग 10 साल एज लग जाता है सेक्सुअली मैच्योर्ड होने के लिए, और मैक्सिमम एज जो है अभी तक हम लोगों ने जो इसके टीथ का जो सेक्शन काटा है उसमें 28 वर्ष हमको मिला। देखिए बॉडी पार्ट्स के बारे में मैं बता दूं, यहाँ पर एक ये इसका शरीर सिर होता है जो हेड बोलते हैं, और इसको इसके लैंग्वेज में मेलन बोला जाता है, यहीं पर इसका ब्लो होल होता है जिसको हम लोग नोस्टिल कहते हैं, नाक कहते हैं, जब ये पानी के ऊपर आता है सांस लेने के लिए तो इसी नोस्टिल से ये सांस छोड़ता है और सांस लेकर के फिर पानी के अंदर चला जाता है। एक लंबा सा स्नाउट होता है, ये स्नाउट अपकर्व होता है, और अपकर्व तब होता है जब ये फीमेल होती है, मेल में सीधा होता है और फीमेल में थोड़ा सा अपकर्व होता है, आगे से थोड़ा उठा हुआ होता है। ये आगे का जो फोर आर्म है इसको हम लोग फ्लीपर कहते हैं, यही तैरने में काम देता है, और ये डॉर्सल फिन है जो रडार का काम करता है, और ये सबसे लास्ट में जो है ये पूंछ है जिसको फ्लुक कहते हैं, और ये एरिया इस डॉल्फिन का सबसे मोस्ट पावरफुल पार्ट माना जाता है शरीर का। इसका जो आंख होता है एकदम छोटा होता है, बाहर से दिखाई नहीं पड़ता, एकदम नहीं दिखाई पड़ता है, लेकिन आपको मैंने पहले ही बता दिया कि ये ब्लाइंड डॉल्फिन है, अंधा होती है, ये डिजेनरेट कर गया है इसका विजन, लेकिन इसका कान बहुत ही स्ट्रांग होता है, बहुत दूर से चीज़ों की आवाज़ को सुन लेता है, इसीलिए जब ये अंदर जब मूव करता है पानी के अंदर तो किसी भी ऑब्स्टेकल को बहुत ही जल्दी पहचान लेता है, और ये इकोलोकेशन से किसी चीज़ को पकड़ता है और किसी चीज़ पर अटैक करता है। जब इसको खाना की जानकारी मिलती है तो कई बार ये इको भेजता है और उसे रिफ्लेक्शन ले करके फिर डॉल्फिन को पता चलता है कि सही में ये मेरा खाना है। आपको मैं 2-3 तस्वीरें यहाँ दिखा रहा हूँ, एक तो ये आप जो देख रहे हैं ये फीमेल का है, और ये जो ओपनिंग है ये है अम्बिलिकल कॉर्ड का जिसे हम नाभि बोलते हैं, और ये है जेनाइटल एरिया का पोर्शन, ये एक लोकल अपर्चर है,
और ये जो छोटा छोटा जो दो स्लिट देख रहे हैं, दो कट देख रहे हैं, यही मेमोरी स्लिट कहलाता है, मेमोरी ग्लैंड इसी के अंदर में कंसील्ड होता है। जब छोटे बच्चे को भूख लगती है तो मदर जो है यहीं पर से मेमोरी ग्लैंड को बाहर निकालती है और बच्चे को दूध पिलाती है। और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन यहाँ पर होता है, लेकिन मेल के केस में यहाँ पर होता है, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। यहाँ आप देखिए ये मेमोरी स्लिप, इसी से बाहर जो है स्तन निकलता है फीमेल का, और फिर बच्चे को दूध पिला करके और मदर फिर उसको अंदर कंसील कर देती है। ये बहुत इसके शरीर में मैंने पहले ही बताया कि ब्लबर होता है जिसको बसा कहते हैं, ये बहुत ही मोटा लेयर होता है, करीब 3 इंच, कभी कभी 2.5 इंच, वो डिपेंड करता है एज ऑफ द एनिमल। और ये नीचे वाले जो देख रहे हैं ये मेजरिंग सिलेंडर में, ये मिल्क ऑफ डॉल्फिन है, ये नया जो एकदम यंग बच्चा था जो तुरंत दूध पी करके मरा था, उसके पेट से हमने ये निकाला था जब ये हमको तुरंत का दूध पिया हुआ बच्चा हमको डॉल्फिन मिला था। और ये है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जिसे हम पेनिस बोलते हैं, ये डॉल्फिन का मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, और ये मेल रिप्रोडक्टिव ओपनिंग है जहां मैंने कहा कि अम्बिलिकल कॉर्ड का जहां ओपनिंग होता है उसके ठीक नीचे में मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का ओपनिंग होता है। ये किडनी है जो हम लोगों के बॉडी में जिस तरह से किडनी दिखाई पड़ता है वो ऑलमोस्ट उसी तरह का दिखाई पड़ता है। ये ओवरी है और ये गलेट एंड ग्लोटिस है जिससे सांस लेता है और जिससे खाना खाता है। तो जब हम क्रिस्टलाइन लेंस के बारे में जब चर्चा करते हैं कि डॉल्फिन के आँख नहीं है, अगर आँख नहीं है तो फिर ये काम कैसे करता है, तो इस बारे में विदेशों के साइंटिस्ट का कहना है कि जब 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 इसका विजन डीजनरेट कर गया तो इसका हियरिंग पावर बहुत ही ज़्यादा डेवलप हो गया, और हियरिंग पावर जब ज़्यादा डेवलप हो गया तो इकोलोकेशन से ये अपने प्रे को और अपने एनिमी को आइडेंटिफाई करता है और ये लाइट एंड डार्क को डिस्टिंग्विश करता है। ये इसको पता चलता है कि अभी रात है और अभी दिन है, कभी कभी दिन में भी अंधेरा होता है तो इसे पता चल जाता है। और पावरफुल जब इकोलोकेशन जब इसका डेवलप हो गया तो ये इसी तरह से इको छोड़ता है और फिर मछलियों से रिटर्न होकर के इसको इको मिलता है, तब ये अपने प्रे को कैच करता है। जब हम लोगों को डॉल्फिन मिलता है तो इसकी पूरी की पूरी हम लोग नेक्रोप्सी करते हैं, पूरा मेजरमेंट लेते हैं कहाँ कहाँ पर क्या कट हुआ है, फिर इसका पूरा पोस्टमार्टम होता है, और पोस्टमार्टम के बाद हम लोग चीफ पायलट वार्डन से परमिशन लेकर के इनके शरीर के अलग अलग ऑर्गन का हम लोग सैंपल रखते हैं फॉर फर्दर डीएनए स्टडी। ये आप जो तस्वीर देख रहे हैं इसमें ये 1879 में जब एंडरसन साहब ने जब काम किया था, वो एंडरसन साहब यहाँ पर कलकत्ता में एक बोटेनिकल गार्डन है वहीं पर ये रहते थे, बोटनिस्ट थे, लेकिन एनिमल से उनको काफ़ी लगाव था। उस जमाने में उन्होंने, आप देखिए कि जहाँ जहाँ लाल नदियों में निशान लगे हुए हैं इन सब जगहों पर डॉल्फिन मिला करती थी, लेकिन ह्यूमन प्रेशर के चलते अब ये डॉल्फिन बहुत ही श्रिंक कर गई है, डिस्ट्रीब्यूशन रेंज बहुत कम गया है, और क्यों कमा है मैं हम इसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे। जब हमारे देश में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया 1972 में, तो सबसे पहले विक्रमशिला गंगा की डॉल्फिन नाम की एक सेंचुरी बनाई गई सुल्तानगंज से कहलगांव के बीच में, गंगा में, और ये बिहार में है, और शायद एशिया का पहला डॉल्फिन सेंचुरी है जिसमें लगभग 200 डॉल्फिन 50-55 किलोमीटर के एरिया में रहते हैं, उन्हें फुल प्रोटेक्शन दिया जाता है। और ये 1991 में बना ये सेंचुरी, इस सेंचुरी को विजिट करने का बेस्ट टाइम है अक्टूबर से जून, बिकॉज इस समय नदियों में पानी बहुत कम होता है और डॉल्फिन सब के सब डॉल्फिन जो है मेन स्ट्रीम में आ जाते हैं। ये तो साइटिंग रिकॉर्ड्स हैं अलग अलग जगहों पर अलग अलग नदियों में, और डॉल्फिन की संख्या क्या है, कितने किलोमीटर में कितना डॉल्फिन मिलते हैं, गंगा में, कोसी में, गंडक में, यमुना में, घाघरा में, गिरवा में, चंबल जो कि राजस्थान की नदी है उसमें केन है, बेतवा है, सोन है मध्य प्रदेश और बिहार में, रूप नारायण है, ब्रह्मपुत्रा है, बराक है सिलचर में, सुबानश्री है, कुलसी है, नेपाल की नदियों में भी लगभग 120 किलोमीटर में, इसमें तो 20 लिखा हुआ है लेकिन हमने जो सर्वे किया था 2016 में उसमें लगभग 50 डॉल्फिन वहाँ मिले थे, और जब हम सुंदरवन की चर्चा करते हैं तो लगभग 500 डॉल्फिन वहाँ भी है।
कंजर्वेशन के मामले में अगर हम चर्चा करते हैं तो इंडियन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन 1972 के अंतर्गत ये शेड्यूल वन में बताए गए, IUCN ने इसे इंडेंजर्ड स्पीसीज डिक्लेयर किया 1996 में। CITES जो होता है कन्वेंशन ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड ऑफ इंडेंजर स्पीसीज, इसको भी अनेक्सर वन में रखा है, और कन्वेंशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज ने भी इसे अनेक्सर टू में रखा है। जब हम कैच की बात करते हैं, जब किलिंग की बात करते हैं, तो एक बार जब एक प्रेग्नेंट डॉल्फिन मारी जाती है तो ये हम लोग रिज्यूम करते हैं कि एक डॉल्फिन के साथ दो डॉल्फिन मारी गई है, और जब दो डॉल्फिन मारी जाती है तो समझ लीजिए अगर दोनों फीमेल है तो आपने एक जनरेशन को मार दिया है। तो ओकेजनली ऐसी घटना घटती है कि फीटस के साथ भी डेड डॉल्फिन मिलते हैं, और जब हम उसका डिसेक्शन करते हैं तो हम अपने समाज में, अपने मासेज में, कॉमन लोगों के बीच में हम इस बात को शेयर करते हैं कि डॉल्फिन को मत मारिए। और जो डॉल्फिन का जो किलिंग होता है उसमें सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है गिल नेट। गिल नेट एक ऐसा नेट होता है जो कि मछलियों के गिल्स जो गलफड़े होते हैं उसमें फंस जाते हैं, तो मछली ना आगे निकलती है और ना पीछे निकलती है। और जब हमारे डॉल्फिन को पता चलता है कि इसमें मछली फंसी हुई है तो डॉल्फिन वहाँ अंदर उसको जा करके जाल से नोच करके वहाँ से बाहर निकलना चाहती हैं, लेकिन डॉल्फिन को दिखाई नहीं पड़ता है, और जब दिखाई नहीं पड़ता है तो वो फिर उस जाल में ट्रैप हो जाते हैं, और जाल में ट्रैप होने के बाद वो सांस नहीं ले पाते हैं पानी के अंदर, तो पानी में ही उनका डेथ हो जाता है। दूसरा जो पिक्चर यहाँ दिखाई पड़ रहा है जिसमें आप देखिए कि एक आदमी नाव से जंप कर करके और एक बहुत बड़ा हार्पून लिए हुए है जिसे हम हिंदी में भाला बोलते हैं, वो डॉल्फिन पर निशाना साध रहा है और वह डॉल्फिन को मार रहा है। लेकिन अब ये प्रैक्टिस हमारे नदियों में नहीं है, ये लगभग समाप्त हो गया है। इस प्रैक्टिस को समाप्त होने में सबसे बड़ी भूमिका ये रही कि अब इस तरह के ट्रेंड मैन पावर नहीं मिल रहे, नहीं है। एक और अभी जो सबसे ज्यादा जो खतरनाक जो जाल आया है अभी वो है करंटी जाल, मोनोफिलामेंट गिलनेट, मोनोफिलामेंट नायलोन गिलनेट, जो कि नायलोन का होता है, बहुत मजबूत होता है। ये एक तरफ से दूसरे तरफ जब इको छोड़ती है डॉल्फिन तो पता नहीं चलता है, और इसमें जो छोटी छोटी मछलियाँ फंसी होती हैं वो डॉल्फिन जा करके खाना चाहती है, और इनको चूंकि दिखाई नहीं पड़ता है तो उसमें इंटेंगल हो जाते हैं। ये जो आप दाहिने तरफ तस्वीर देख रहे हैं ये इनके पेट से अनडाइजेस्टेड फिश का हमने कलेक्शन किया है, और ये अनडाइजेस्टेड फिश अभी भी हमारे लेबोरेटरी में मौजूद हैं। इसमें मैक्सिमम जो लंबाई है, मैक्सिमम लेंथ है जो फिश का, वो है 11 सेंटीमीटर। इसका मतलब ये कि हमारी डॉल्फिन 11-12 सेंटीमीटर से ऊपर, मतलब उससे बड़ी मछलियों को नहीं खा पाती। तब हम लोगों ने पता किया कि आखिर क्यों नहीं बड़ी मछलियों को खा पाती है। तो हमने इसको जब इसका जब डिसेक्शन किया, इसका जब पोस्टमार्टम किया, तो पता चला कि इसका जो गलेट है, जो गले में खाने का जो इसका जो पाइप है वो इतना छोटा है, जिसको गलेट बोलते हैं, छोटा है कि उससे फिर बड़ी मछली को ये खा नहीं सकता। लेकिन बड़ी मछलियों पर ये अटैक जरूर करता है, उनको घायल कर देता है, मछलियां मर जाती हैं लेकिन ये खा नहीं पाता। और ये जब डॉल्फिन जब मर जाती है तो मछुआरे इसी तरह से इसका ब्लबर निकाल करके इससे तेल निकालते हैं, और तेल निकाल करके फिर डॉल्फिन तेल से मछली, एक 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 दो तरह की मछली है, यूट्रोपिक्सिस बाचा एंड क्लूपिसोमा गरुआ, ये दो ऐसी मछली है जो बाजार में बहुत महंगी मिलती है, और ये महंगी मछली के मारने के चक्कर में हमारे डॉल्फिन, जितने डॉल्फिन की किलिंग होती है उनसे तेल निकालते हैं, और तेल को एज ए चारा यूज करते हैं, बेट यूज करते हैं। डॉल्फिन का मीट भी अब लोग खाने लगे हैं, जब मछलियों की कमी हो गई नदियों में तो डॉल्फिन का मीट लोगों ने खाना शुरू कर दिया। अब डॉल्फिन, जिस समय हम लोग जब रिसर्च कर रहे थे उस समय 30-40 रुपये प्रति केजी मिलता था, आज ये बढ़ करके 300 रुपये प्रति केजी हो गया। तो ये बहुत ही खतरनाक बात है। ये तो पिक्चर मैंने पहले ही दिखा दिया है, आप एक पिक्चर और देखिए। ये भी डॉल्फिन जो है एक प्रोपेलर से कट गई थी, प्रोपेलर कहते हैं जो मैकेनाइज्ड बोट होता है नदियों में जो चलता है, जिस पर आदमी एक घाट से दूसरे घाट पर पार होते हैं, एक तरफ से दूसरे घाट पर आना जाना होता है, उनके प्रोपेलर से, उनके जो मोटर के जो पंखी होते हैं उस पंखी से कट करके डॉल्फिन का डेथ होता है। और जब डॉल्फिन का डेथ होता है तो वो कभी कभी अगर प्रेग्नेंट होती हैं तो उनके बच्चे जो फीटस हैं, ये देखिए कि इनके पेट से आकर के बाहर निकल गया है, और ये हम लोगों के लेबोरेटरी में आज ये उपलब्ध है। अब हम थ्रेट के बारे में अगर हम चर्चा करते हैं कि क्या क्या थ्रेट्स आए हैं गंगा के डॉल्फिन के ऊपर,
तो सबसे पहले हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जितने भी गंगा में लगाए जा रहे हैं उसके लिए बराजेज बनाए जा रहे हैं। आप देख लीजिए कि ऊपर में भैरव घाट से लेकर के भैरव घाटी से लेकर के आप यहाँ सबसे नीचे में हरिद्वार तक लगभग 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12 के बैराज बन चुके हैं और नदियों के धारा को तो कम कर ही रहे हैं, हमारे रिवर सिस्टम रिवर इको सिस्टम को भी ये बर्बाद कर रहे हैं। तो ये है। और इंटेंशनल किलिंग में आप देख लीजिए कि जब डॉल्फिन मछली पकड़ने के लिए जाती हैं तो ये देखिए नाव के ऊपर में ये डॉल्फिन रखा हुआ है, यही करंटी जाल है, इस करंटी जाल में इस तरह से ये उलझ जाते हैं कि इनको फिर बचा पाना मुश्किल हो जाता है। और एक बार जब ये डॉल्फिन फंस जाती हैं तो मछुआरों को पता चलता है, तो कुछ मछुआरे जो जागरूक मछुआरे हैं ये जल्दी से जल्दी जाल को ऊपर खींच करके ले आते हैं और अपने चाकू से डॉल्फिन के जो ये हैं जाल हैं जाल को काट करके डॉल्फिन को रिलीज कर देते हैं। जब डॉल्फिन जिंदा है तो वो तैर करके चली जाती है। उसी तरह से हम लोग अपने जो रिसर्च के क्रम में हम लोग डेथ का रिकॉर्ड्स भी नोट करते हैं कि पटना से फरक्का के बीच में कितना डॉल्फिन का डेथ हुआ, एक साल में ब्रह्मपुत्रा में कितना हुआ और अलग अलग नदियों के डिस्ट्रीब्यूशनल रेंज में कितना डॉल्फिन का डेथ हुआ और उनका कारण क्या रहा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एंड अदर स्टेक होल्डर ने क्या एक्शन लिया उस पर। तो ये सारी चीज़ें अभी चल रही हैं। और अब भारत के प्रधानमंत्री जी ने जब सन 2000 में 15 अगस्त को लाल किले के प्राचीर से जब उन्होंने अनाउंस किया कि हम प्रोजेक्ट डॉल्फिन लॉन्च कर रहे हैं, तो ये प्रोजेक्ट डॉल्फिन में मरीन डॉल्फिन और फ्रेश वाटर डॉल्फिन दोनों इंक्लूड किए गए हैं। और इस कार्यक्रम में मरीन डॉल्फिन के साथ साथ फ्रेश वाटर डॉल्फिन के कंजर्वेशन के लिए भी चर्चा होनी है और उसमें कई तरह के प्रोग्राम मांगे गए हैं। हम लोगों ने प्रस्ताव दिया है, वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने दिया है, जितने भी डिपार्टमेंट हैं कंसर्न स्टेक होल्डर्स हैं सब लोगों ने प्रस्ताव दिया है कि हम मरीन डॉल्फिन और गंगा डॉल्फिन को बचाने के लिए क्या कर सकते हैं। हम लोग आप और सब लोग जानते हैं कि कई तरह के फिशरीज एंड फिशेज का कैच होता है खास करके नदी और समुद्र में। जब नदियों और समुद्र में जब बड़े बड़े जाल डाले जाते हैं तो मछुआरे या जो भी इसके जो बिजनेस पार्टनर होते हैं वो लोग एक पर्टिकुलर एनिमल को पकड़ने के लिए जाल डालते हैं, लेकिन उसमें कई तरह के एनिमल्स फंस जाते हैं और उनको सब लोग खींच करके ऊपर ले आते हैं। इसीलिए कहा जाता है कैच द फिश नॉट फ्लूक एंड फ्लीपर, फ्लूक और फ्लीपर जो है पार्ट ऑफ द गैंजेज रिवर डॉल्फिन है। आप मछली पकड़िए, डॉल्फिन के पूछ और डॉल्फिन के फ्लीपर को मत पकड़िए। ये हम लोग स्लोगन देते हैं, लोगों को बताते हैं। तो इस बाई कैच में कभी कभी हमारी डॉल्फिन भी फंस जाती है, तो उसके लिए हमें मछुआरों को जागरूक करना है, जो कि हम अभी कर रहे हैं। कल भी हम लगभग 250 मछुआरा, उसकी पत्नी और उसके बच्चे को एक जगह बुला करके हमने उनको कई तरह के कार्यक्रमों में सम्मिलित किया है। उनके गांव में जाकर के उनसे पूछते हैं आपके पास क्या क्या समस्या है, वो बोलते हैं हमारे पास राशन कार्ड नहीं। हम सरकार और मछुआरों के बीच में एक कनेक्टिंग लिंक का काम कर रहे हैं। सरकार को हम उनके मछुआरों के बीच में जाकर के उनसे हम राशन कार्ड का फॉर्म भरवा करके सरकार के पास दे रहे हैं और सरकार प्रयास कर रही है कि जल्दी से जल्दी राशन कार्ड बना करके मछुआरों के बीच में दिया जाए। इसी तरह से प्राइमरी हेल्थ सेंटर अगर नहीं है तो उसके लिए प्रयास कर रहे हैं। वैसे गरीब मछुआरों के गांव में जहां पर बिल्कुल ही पढ़ाई का साधन नहीं है, वहां पर कोई भी स्कूल नहीं है, प्राइमरी स्कूल भी नहीं है, तो फिर हम लोग प्राइमरी स्कूल खोलने की व्यवस्था कर रहे हैं। तो इस तरह से मछुआरों को हम लोग एक गुड बुक में लेकर के, उनको फेथ में लेकर के हम डॉल्फिन के कंजर्वेशन को आगे बढ़ाना चाहते हैं। इधर कुछ जमाने कुछ सालों से ऐसा सुनने को आ रहा है कि अब लोग इलीगल फिशिंग के क्रम में बैटरी से इलेक्ट्रो फिशिंग कर रहे हैं, बैटरी से कैथोड और एनोड को लगा करके वो करंट पैदा करके मछली मार रहे हैं, जिससे कई सारी मछलियां बेहोश होकर के पानी के ऊपर आती हैं और उसे वो जल्दी से नेट से पकड़ लेते हैं। और इसी क्रम में मछुआरों के द्वारा ही रिपोर्ट किया गया कि इतने हाई वोल्टेज में हमारे डॉल्फिन भी उस क्रम में आते हैं और उनके ऊपर भी खतरा है। तो इन सब चीज़ों पर भी हम लोग ध्यान दे रहे हैं। और सुंदरबन में ऐसा कहा गया है कि सैलिनिटी का जो लेवल है वहाँ थोड़ा बढ़ गया है। जब सैलिनिटी बढ़ेगा तो आप समझ सकते हैं कि गंजेज रिवर डॉल्फिन को परेशानी होगी। यहाँ पर सिंपैट्रिक पॉपुलेशन दोनों एनिमल मिलता है, इराब्द रिवर डॉल्फिन जो चिल्का लेक में मिलती है और हमारा गंगा रिवर डॉल्फिन भी मिलती है, बिकॉज यहाँ पर कई सारी नदियाँ फ्रेश वाटर रिवर जो हैं जा करके
बांग्लादेश के सुंदरबन में मिलती हैं, हमारे इंडियन टेरिटरी में भी मिलती हैं, तो इन जगहों पर भी हमें बहुत ही अलर्ट रहने की जरूरत है जहां पर हमारी सैलिनिटी जो है बढ़ रही है। और अगर सैलिनिटी बढ़ेगी तो एक एनिमल नहीं कई तरह के एनिमल अफेक्टेड होंगे। जैसा कि मैंने कहा कि जो प्रोपेलर है खास करके बड़े बड़े क्रूज चल रहे हैं उससे हमारे डॉल्फिन को कटने की संभावना रहती है। इस बाएं तरफ के पिक्चर में देखिए कि अगर नीचे से डॉल्फिन जा रही है और ये प्रोपेलर, ये जो पंखी है, अगर ये तेजी से घूमता रहेगा तो ये चांस है कि डॉल्फिन, क्योंकि डॉल्फिन तो अंधी है, वो प्रोपेलर को तो देख नहीं पाएगी, उसकी आवाज सुनाई पड़ेगी। अगर गलती से आवाज में कोई प्रॉब्लम हुआ तो हो सकता है कि कट लग सकता है। और यहाँ एक तस्वीर आप देख सकते हैं कि इसके स्टोमिक में, इसके बेली रीजन में दो बड़े बड़े कट हैं और ये प्रूफ करता है कि ये सर्टेनली प्रोपेलर का कट है। अब नदियों से जो पानी निकाले जा रहे हैं आजकल, जो दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्रेट फॉर द कंजर्वेशन ऑफ रिवर डॉल्फिन। लार्ज स्केल डाइवर्जन ऑफ रिवर वाटर हो रहा है फॉर द इरीगेशन पर्पज, और लोगों में और स्टेक होल्डर में ये समझ नहीं है कि हमें कितने पानी की जरूरत है, हम नहरों में कितना पानी लें कि हम वहाँ के नदियों में उतना ही पानी डालें जितना पानी जरूरत है। अगर हम इससे ज़्यादा पानी अगर निकालते हैं और हम इससे ज़्यादा अगर हम पानी नदियों से बाहर निकाल करके बर्बाद करते हैं तो अल्टीमेटली परेशानी ये होगी कि कल हमें नदियों में पानी कम मिलेगा और हमें डॉल्फिन के जीवन पर खतरा उत्पन्न हो सकता है। इसी तरह से फ्रेगमेंटेशन ऑफ हैबिटेट एंड डॉल्फिन, ये दोनों हुआ है। जब बराज बनते हैं तो नदी को लगभग लोग बांध देते हैं, और जब लगभग बांध देते हैं तो आप समझ लीजिए कि अपस्ट्रीम एंड डाउनस्ट्रीम में दोनों का जो पॉपुलेशन है वो आइसोलेटेड हो जाता है। अब जब आइसोलेटेड हो जाएगा तो आप समझ लीजिए कि 1 किलोमीटर और 2 किलोमीटर के एरिया में जो पॉन्डेज एरिया बनता है वहाँ पर इंट्रा ब्रीडिंग का चांस है, और जब इंट्रा ब्रीडिंग होगा तो आप समझ सकते हैं कि डीएनए इफेक्टिव होगा, जेनेटिक इम्पैक्ट पड़ेगा, और इस तरह से फिर हमारा पॉपुलेशन जो डॉल्फिन का आइसोलेटेड पॉपुलेशन है उसके साथ परेशानी हो सकती है। इसी तरह से हम पोल्यूशन के बारे में हम चर्चा करते हैं कि जितने भी तरह के पोल्यूटेंट्स हैं वो नदियों में गिर रहे हैं, और जब नदियों में गिर रहे हैं तो उससे क्या हो रहा है, डॉल्फिन बहुत प्रभावित नहीं हो रही है लेकिन डॉल्फिन का फूड प्रभावित हो रहा है। जब डॉल्फिन का फूड प्रभावित होगा तो आप समझ लीजिए कि हमारी डॉल्फिन जो छोटी छोटी सिर्फ मछलियों को खाती हैं, अगर ये मछलियाँ नहीं रहेंगी तो फिर हमारी डॉल्फिन भी समाप्त हो जाएंगी। तो वर्ल्ड के जितने भी साइंटिस्ट हैं वो सब पोल्यूशन और डिक्लाइनिंग रेंज ऑफ नंबर ऑफ डॉल्फिन के बारे में काफ़ी चिंतित हैं कि इसको कैसे कम किया जाए। लेकिन भारत के प्रधानमंत्री जी ने जब नमामि गंगे कार्यक्रम शुरू किया तो इसमें इंटरसेप्शन एंड डाइवर्सन और एसटीपीज और रिवर फ्रंट डेवलपमेंट जब बनाया है तो इस क्रम में जितने भी तरह के अनट्रीटेड इफ्लुएंट गंगा के अंदर जा रहा था उसको लोगों ने, उसको प्रशासन ने, उसका स्टेक होल्डर ने डाइवर्ट किया है, और डाइवर्ट करने से गंगा में अब अनट्रीटेड इफ्लुएंट की मात्रा बहुत कम है जिसके चलते अब नदियों में प्रदूषण थोड़ा कम रहा है। अंडर वाटर नॉइज पोल्यूशन, अंडर वाटर नॉइज पोल्यूशन का मतलब है कि पानी के अंदर में कितने तरह के आवाज आ रहे हैं। आप जब नदियों में जाएंगे तो आप देखेंगे कई तरह के कार्यक्रम नदियों में चल रहा है, डेवलपमेंट प्रोग्राम चल रहा है, बड़े बड़े क्रूज चल रहे हैं, बड़े बड़े मोटर चल रहे हैं। अगर ब्रिज बन रहा है, बराज बन रहा है, डैम बन रहा है तो वहां पर बड़े बड़े पोकलैन मशीन है और भी कई तरह के इंस्ट्रूमेंट जिनका आवाज इतना ज्यादा डेसिमल में है कि डॉल्फिन की जो अपना आवाज जिससे वो खाना पकड़ती है वो आवाज नहीं मिल पा रहा है, इनको रीबैक नहीं हो रहा है, रिवर्ट नहीं हो रहा है, इनको इको नहीं मिल रहा है। इसके चलते ये हम लोग विचार कर रहे हैं, हम लोग सोच रहे हैं कि इसके चलते हमारे डॉल्फिन का एक तो हमारा डिजेनरेट कर गया विजन, इनके आंख के देखने की क्षमता समाप्त हो गई, कल हो अगर मान लीजिए कि इनका सुनने की क्षमता समाप्त हो जाएगी तो फिर ये तो पूरे पृथ्वी से लॉस्ट हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। इसलिए पानी के अंदर में जो डिस्टर्बेंसेज हैं, जो हमारा अंडर वाटर नॉइज पोल्यूशन है, इसको कम करने की जरूरत है, और कम ही नहीं करने की जरूरत है, इसको एकदम समाप्त करने की जरूरत है, क्योंकि इनका जो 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 इकोलोकेशन का जो टेक्निक है वो डिपेंड करता है पानी के करेंट पर, और पानी के अंदर में आप पानी को कितना ज़्यादा शांत रखें, जितना ज़्यादा पानी शांत रहेगा उतना ही जल्दी इनका एक अच्छा लोकेशन, इको लोकेशन काम करेगा। अब हम चर्चा कर सकते हैं कि भाई क्या ये और थ्रेट है, अगला थ्रेट वो है क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज में क्या हो रहा है कि लगभग 20-25 साल से देखा जा रहा है कि श्रिंकेज ऑफ
ये गंगोत्री एंड ग्लेशियर का जो जो मेल्ट है, जो ग्ले जो जो आइस है वो इतना पिघल रहा है कि पिघलते पिघलते वो बहुत ही फास्ट उसका जो है मेल्टिंग हो रहा है, और इसके चलते काफी परेशानी आ सकती है नदियों में। नदियों में पानी नहीं रहेगा तो फिर अविरल धारा और निर्मल धारा की हम चर्चा नहीं कर पाएंगे। और हमारा जो जो राष्ट्रीय स्लोगन है कि अविरल धारा निर्मल धारा, मतलब पानी में कंटिन्यूटी रहे, और निर्मल धारा का मतलब कि प्रदूषण फ्री हो, प्रदूषण मुक्त धारा हो। यही जब आपके नदियों में पानी नहीं रहेगा, जलधार नहीं रहेगा, तो फिर हम अविरल धारा मतलब कंटिन्यूटी करंट की बात हम नहीं कर पाएंगे, और निर्मल धारा मतलब पोल्यूशन फ्री वाटर की भी चर्चा नहीं करेंगे। क्योंकि जब पानी कम होगा तो जो भी उसमें पोल्यूटेंट जाएंगे वो ज्यादा मात्रा में दिखाई पड़ेंगे। और एक कहावत भी है कि सोल्यूशन ऑफ पोल्यूशन इज डाइल्यूशन। जब सोल्यूशन पोल्यूशन का जो सोल्यूशन निकालना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा पानी का होना जरूरी है। इन इन इफ्लुएंट को, इन अनट्रीटेड इफ्लुएंट को या पोल्यूटेंट जितने हैं लिक्विड फॉर्म में, उसको डाइल्यूट करने के लिए ज्यादा से ज्यादा पानी की आवश्यकता होगी। एक और जो सबसे अहम सवाल है ये बिहार में खास करके कि सैंड माइनिंग इतनी बुरी तरह से हो रहा है गंगा में, ये कभी कभी नदियों के धार को चेंज कर देती है। जब नदी की धार चेंज हो जाएगी तो आप समझ लीजिए कि एक परमानेंट जो बॉटम है, परमानेंट जो बायोडाइवर्सिटी, फौनल डाइवर्सिटी का जो बॉटम है, एक इस्टेब्लिश्ड इकोसिस्टम है, एक इस्टेब्लिश्ड किसी एनिमल की इकोलॉजी है, वो तो पूरी की पूरी समाप्त हो जाएगी। और जब पूरी की पूरी समाप्त हो जाएगी तो आप समझ लीजिए कि छोटे एनिमल तो ज़्यादा प्रभावित नहीं होंगे, बड़े एनिमल खास करके डॉल्फिन बहुत ही बुरी तरह से प्रभावित होंगे। सैंड माइनिंग के क्रम में जब बड़े बड़े बोट चलते हैं तो आप देख लीजिए कि यहाँ डॉल्फिन जो दाहिने तरफ दिखाया जा रहा है, इसके ऊपर का जो स्नाउट है, जो दो इनके स्नाउट होते हैं, दो चोंच होते हैं, उसमें से एक कट गया है शायद प्रोपेलर से। तो इस तरह से कई सारे चीज़ें हमारे नदियों के साथ हो रही हैं। लैंड यूज चेंज हो रहा है। आप पटना के पास में आप देखेंगे तो कुछ समय पहले नदी में ही अपार्टमेंट बना दिए गए, जिसके चलते भारत सरकार, बिहार सरकार और नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने काफ़ी सख्त एक्शन लिया और नोटिस दिया एडमिनिस्ट्रेशन को, स्टेक होल्डर्स को, कि आप इस तरह की एक्टिविटीज़ को समाप्त करें। ये तो डॉल्फिन के साथ साथ, डॉल्फिन के साथ तो खिलवाड़ है ही, ह्यूमन बींग के साथ भी ये खिलवाड़ होगा। जब आप नदियों में जा करके बड़े बड़े अपार्टमेंट बनाएंगे, और जब फ्रेजाइल फ्रेजाइल बेस पर आप अपार्टमेंट बनाएंगे तो किसी न किसी दिन नदी इधर घूमेगी, मुड़ेगी और ये बड़े बड़े अपार्टमेंट को सब तबाह कर देगी। इसलिए इसके लिए भी हमें अलर्ट रहने की जरूरत है। इस समय जब पानी कम रहा है नदियों में तो सिल्टेशन का समस्या शुरू हो गया है। हम लोग जब साइंटिफिक स्टडी करते हैं तो ये पाते हैं कि सिल्टेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द रिवर। जब आपके पास सिल्टेशन होगा तो उसमें कई तरह के बायोडाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी में ही हम जब डाइवर्सिफाइड हैबिटेट होगा तो उसमें कई तरह के एनिमल का आवास होगा, लेकिन अप टू सर्टेन लेवल। ज़्यादा अगर आप इंक्रीज कर देंगे सिल्ट को तो कल होकर के पूरा का पूरा नदी जो है आइलैंड में तब्दील हो जाएगा, ग्यारह लैंड हो जाएगा, और फिर नदी का करंट बाधित हो जाएगा, इससे पूरी की पूरी रिवर इकोलॉजी समाप्त हो जाएगी। कुछ समय पहले पटना के पास में इको टूरिज्म डेवलप किया गया था। ये इको टूरिज्म जब डेवलप किया गया तो हाई स्किंग मोटर बोट मंगाए गए डिपार्टमेंट के द्वारा, और ये हाई स्किंग मोटर बोट वैसे जगह पर ले जाया जाते थे जहां पर डॉल्फिन सर्वाइव करती थी, डॉल्फिन सर्फेसिंग करती थी, और इसके कारण डॉल्फिन के ऊपर खतरा मंडराने लगा। और हमने कई दिनों तक जाकर के किनारे से वॉच किया और बाद में ये कंक्लूजन हमने निकाला कि नहीं, आपको अगर इको टूरिज्म करना है तो आप 100-200 मीटर दूर से मोटर बोट को रख करके, हाई स्किंग मोटर को रख करके मछुआरों को या और जो भी लोग ले जा रहे हैं, जो दर्शक जाते हैं उनको दिखाइए, ये डॉल्फिन को आप मत डिस्टर्ब कीजिए। उसके बाद ये इको टूरिज्म पटना में समाप्त हो गया, पटना में ये बंद कर दिया गया, क्योंकि प्रशासन ने भी जाकर के इन चीज़ों को देखा और उनको लगा कि नहीं, ये गलत चीज़ है, इस तरह का नहीं हो सकता है। लेकिन जब आप किसी आदमी को कॉन्ट्रैक्ट दे देंगे तो फिर वो पैसा कमाने के लिए किसी भी लेवल तक जाएंगे, उनको ये नहीं पता चलेगा कि ये कितना इंपॉर्टेंट एनिमल है, हमको इसके साथ मित्रता के साथ व्यवहार करना है, वो नहीं सोचते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ पैसा देखते हैं। इसलिए इको टूरिज्म एक्टिविटीज जब भी होता है तो वो हमारे एनिमल को डिस्टर्ब ना करे, ऐसी व्यवस्था हम लोग करें। दूसरी चीज़, अभी गंगा को नेशनल वाटरवेज वन बनाया गया है। ये नेशनल वाटरवेज जो वन है, ये हल्दिया से लेकर के अलाहाबाद तक बड़े बड़े रिवर क्रूज को कार्गो के रूप में
यूज करने के लिए बनाया गया है। और उस क्रम में जब नदियों के बीच में मैंने कहा कि सिल्टेशन हो जा रहा है, तो इसी तरह से लोग सिल्ट को एक जगह से निकाल करके दूसरे जगह में फेंक देते हैं, और दूसरे जगह में फेंकते हैं तो वो डॉल्फिन हैबिटेट होता है। तो इस तरह से ड्रेजिंग के क्रम में ये जो बालू, ये जो सिल्ट आप निकाल करके फेंकते हैं या हटाते हैं, इसको इसको वैसे सॉलिड जगह पर निकाल के रखें, इसको पानी के अंदर न डालें, जिससे दूसरा एनिमल का हैबिटेट बर्बाद हो। और ये कंटिन्यूअस प्रोग्राम चल रहा है नदियों में, जो कि हमने प्रशासन को भी लिखा है, इन अधिकारियों को भी बताया है कि इस तरह से डॉल्फिन के साथ खिलवाड़ होगा, परेशानी होगी। आप देख लीजिए यहाँ पर ये डॉल्फिन जो रेड सर्किल किया हुआ है, ये कभी डॉल्फिन का हैबिटेट हुआ करता था, लेकिन जब इसका ड्रेजिंग शुरू हुआ तो फिर ये डॉल्फिन का हैबिटेट समाप्त हो गया। अब डॉल्फिन का हैबिटेट जब समाप्त हो गया तो डॉल्फिन यहाँ से माइग्रेट करेगी, अब वो कहाँ जाएगी, और उस जाने के क्रम में हो सकता है कि कभी इनको प्रोपेलर से कट जाए, या कभी ऐसे जगह में जाकर के फंस जाए जहाँ पानी नहीं है, तो फिर वो उनके जान पर खतरा होगा, वो उनको स्थानीय लोग उसको मार देंगे, मछुआरे पकड़ लेंगे। तो ये बहुत तरह की समस्याएं आती हैं इन चीज़ों में, इसको भी ध्यान रखने की आवश्यकता है। कभी कभी होता क्या है कि जब कोई डॉल्फिन कहीं ऐसे जगह में फंस जाती है जहाँ एक जगह से उठा करके दूसरे जगह हम उसको ट्रांसलोकेट करना चाहते हैं, रेस्क्यू करना चाहते हैं, तो फिर बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है कि हम कैसे इसको पकड़े, कैसे इसको हम ट्रांसपोर्ट करें, और कैसे हम इसको ले जा करके दूसरे नदियों में रिलीज करें। तो इसके लिए भी लोगों को बताने की जरूरत है कि हैंडल हम कैसे करें। और इसके साथ कभी कभी कैजुअल्टी हो जाती है, दाहिने तरफ जो देख रहे हैं ये रेस्क्यू के क्रम में ही कैजुअल्टी हुई थी, जिसके चलते एक बहुत बड़ी मादा डॉल्फिन, लगभग 10 फीट की मादा डॉल्फिन है ये, उनके पेट से जो ये बच्चा निकला था, ये रेस्क्यू एंड ट्रांसलोकेशन में ही इसका डेथ हुआ था। तो हमारे पास ट्रेंड मैन पावर होना जरूरी है, इस तरह के बड़े से स्ट्रेचर होने जरूरी हैं, जिसमें डॉल्फिन का जब हम ट्रांसलोकेट कर रहे हैं तो उसको किसी तरह से हानि नहीं हो। और इंटर एंड इंट्रा रिवर रेस्क्यू में कभी कभी ऐसा होता है कि लोग इसको समझ नहीं पाते हैं कि ना चलो ना हम लेकर के चले जाते हैं, और इस असावधानी में कभी कभी परेशानी होती है। इस रेस्क्यू के पहले आप पहले किस रूट से जाएंगे, वहाँ पर क्या क्या परेशानियाँ होंगी, इन सब चीज़ों को आपको समझना होगा, और जब समझेंगे तब उसके बाद आपको व्यवस्था करनी होगी कि हम रेस्क्यू वाहन कहाँ से लाएं, कैसे लाएं, डॉल्फिन को हम कैसे ट्रैप करें, ट्रैप करने के क्रम में आपको क्या करना चाहिए क्या क्या नहीं करना चाहिए। ये जो फोटोग्राफ आप देख रहे हैं, ये मैंने खुद अपने 2013 में एक छोटी सी नदी में दो डॉल्फिन, बहुत बड़ी बड़ी डॉल्फिन फंस गई थी, उसको एक नदी से दूसरे नदी में ट्रांसलोकेट करना था। तो इस क्रम में हमने वहाँ पर लगभग 10 दिन लगाया, वहाँ के स्थानीय जो मछुआरे थे उनको मैंने ट्रेंड किया, और उनको ट्रेनिंग ही नहीं दिया, नदी में जाकर के मॉक ड्रिल किया, एक बड़ा सा लकड़ी का उड का पीस ले करके, लगभग 100 केजी का लकड़ी का उड का पीस ले जा करके वो उड पीस को पानी में फ्लोट कराया, मछुआरों को कहा कि ये डॉल्फिन है, ये समझ करके हमारे साथ इसका रिहर्सल करो, और यहाँ से डॉल्फिन को लेकर के डॉल्फिन रेस्क्यू वाहन में ले चलो, और क्या क्या असावधानियाँ होंगी, क्या क्या परेशानियाँ होंगी, उन सभी को हम देखेंगे तब बताएंगे। और जब ये लोग जब ट्रेंड हो गए लगभग 3-4 दिन में, तब हमने एक्चुअल ऑपरेशन शुरू किया था। ये कटिहार में हुआ था, बिहार में, बिहार पूर्णिया के पास में एक डोंक नदी है, उस नदी से एक नदी से दूसरे नदी जो ब्रह्म महानंदा नदी है, उस नदी में हम लोग ले जा करके इसको ट्रांसलोकेट किए थे, और दोनों डॉल्फिन बहुत ही सक्सेसफुली हम लोग ट्रांसलोकेट कर पाए थे। कभी कभी होता क्या है कि ह्यूज ऑयल स्पील हो जाता है, जब आप बड़े बड़े क्रूज चलाते हैं टूरिज्म के लिए या कार्गो के लिए। ये आप देख लीजिए, ये सुंदर बन का है, अब जहाँ पर इसी हैबिटेट में गंगा के डॉल्फिन तो नहीं, लेकिन एक और फ्रेश वाटर डॉल्फिन है जिसे हम इरावदी रिवर डॉल्फिन कहते हैं, जो चिल्का में मिलती है, वो भी यहाँ मिलती है। अब आप समझ लीजिए कि उनके जीवन पर कितना खतरा होगा, उनके नोस्टिल में अगर ये घुस गया, ये अगर वाइल जो स्पिल ओवर किया हुआ है अगर चला गया, तो फिर जितने भी यहाँ डॉल्फिन हैं उनके लाइफ पर खतरा होगा। अब डॉल्फिन का जो मीट खा रहा है, उन लोगों को भी हम बता रहे हैं कि ये फुल ऑफ पेस्टिसाइड एंड इंसेक्टिसाइड है, हैवी मेटल्स इसके बॉडी में बहुत ज़्यादा है, जब तुम खाओगे तो तुम नपुंसक हो जाओगे, तुम्हारा जो मर्दानगी है वो समाप्त हो जाएगा। तो कई तरह के चीज़ों को हम लोग बता करके डॉल्फिन के बचाने के लिए कई तरह के प्रयास कर रहे हैं। और ये बात सही है कि साइंस में जब हम लोगों ने टिशू का जब एनालिसिस करवाया था, तो इसमें बहुत ज़्यादा हैवी मेटल और पेस्टिसाइड का कंसेंट्रेशन मिला था।
मछली और पानी से लगभग 1 करोड़ गुना ज्यादा बायो एक्युमुलेशन था इसके बॉडी में। तो ये बहुत ही माने ये तरह से बहुत ही डेंजरस है फॉर द ह्यूमन बीइंग फॉर कंजम्पशन ऑफ दिस डॉल्फिन मीट फॉर ह्यूमन। तो इसके लिए भी हम लोगों में अवेयर कर रहे हैं। मैंने कहा कि लैक ऑफ एडिक्वेटली ट्रेंड मैन पावर, जो भी हमारे नए फॉरेस्ट गार्ड आ रहे हैं उनको डॉल्फिन को कैसे बचाना है इसकी भी एक ट्रेनिंग देनी होगी। और जब हम ये ट्रेनिंग देंगे तो ये हमारे जितने भी ट्रेंड मैन पावर जब बनेंगे और जहाँ इनकी पोस्टिंग होगी, मान लीजिए डॉल्फिन हैबिटेट में अगर इनकी पोस्टिंग होती है तो कम से कम 1-2 ट्रेंड मैन पावर रहेंगे तो इनकी सहायता से हम डॉल्फिन को बचा सकते हैं और एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। एक अभी समस्या आ रही है हमारे स्टेट में कि बाड़ी जाल सब लोग कॉमनली नहीं जानते हैं, लेकिन आप लोगों को मैं ये बता देना चाहता हूँ कि बाड़ी जाल एक वो जाल है जो कि मच्छरदानी के जैसा जाल होता है। बरसात के बाद जब फ्लड प्लेन से जब पानी रिसीड कर करके मेन नदी में आता है तो उसके साथ बहुत सारे छोटे छोटी मछलियां आती हैं। उन मछलियों को ट्रैप करने के लिए बाड़ी जाल लगाते हैं, मतलब पूरे स्ट्रीम जो छोटी छोटी स्ट्रीम फ्लड प्लेन से लौट करके नीचे जब मेन नदी में आती हैं तो उसके साथ बरसात में जमा हुए छोटी छोटी मछलियाँ जो अंडा से बच्चा बनी हैं वो मछलियाँ जब मेन स्ट्रीम में लौटती हैं तो ये बाड़ी जाल में ट्रैप हो जाती हैं। और ये छोटी मछली हमारी डॉल्फिन की फूड है। इसके लिए भी हमारा प्रशासन, बिहार सरकार का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, भारत सरकार का पर्यावरण मंत्रालय भी जागरूक हुआ है और इस तरह के बाड़ी जाल पर प्रतिबंध लगाने का भी प्रावधान है। हम लोग यहाँ पर रेड कर रहे हैं, हम लोग कई तरह के नेट्स को हम लोग सीज भी कर रहे हैं, इसलिए मछुआरों के बीच में एक हड़कंप भी मचा है जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और अब रेगुलर रिवर पेट्रोलिंग की जरूरत है, कहाँ कहाँ पर हमारे डॉल्फिन के ऊपर खतरा है, उन खतरों से हम कैसे बच सकते हैं, एक एक चीज के लिए हमें जानकारी एकत्र करना होगा। इसलिए हम लोगों को हमेशा कॉन्स्टेंटली, चाहे वो हम राफ्ट से करें, चाहे वो छोटी नौका से करें, चाहे मोटराइज बोट से करें, ट्रेंड मैन पावर के साथ हम लोगों को पेट्रोलिंग करने की जरूरत है, जिससे हम आइडेंटिफाई करें कि कहाँ कहाँ पर डॉल्फिन सर्वाइव कर रहा है, क्या उनके ऊपर खतरा है या नहीं है, अगर है तो हम उसको मिटिगेट कैसे कर सकते हैं। मैंने आपको शुरू में ही बताया कि डॉल्फिन के तेल से मछली मारते हैं और जब मछली मारते हैं तो ये प्रैक्टिस धीरे धीरे चोरी छिपके हो गया है, क्योंकि अब मछुआरों को पता हो गया है कि अब हम इस तरह से अगर मछली मारेंगे तो हमारे साथ परेशानी होगी, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत हमारे ऊपर कोई कार्रवाई होगी। और हम जहाँ कहीं भी जाते हैं, खास करके डॉल्फिन सर्वे में जाते हैं, तो वहाँ के बच्चों को, खास करके स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को हम इन्वॉल्व करते हैं, उनके साथ बैठ करके मीटिंग करते हैं और उनको बताना चाहते हैं कि हम आपके साथ, आपको हम डॉल्फिन के बारे में कुछ बताना चाहते हैं, आप डॉल्फिन के बारे में नहीं जानते हैं तो आप जानिए, आप यहाँ नदी के किनारे रहते हैं, नदी के किनारे स्कूल है, आप डॉल्फिन के बारे में नहीं जानते हैं तो आपको जानना चाहिए। तो इससे क्या होगा कि बच्चे जब अवेयर होंगे तो बच्चों को ये जानकारी होगी कि हमें डॉल्फिन को बचाना है, तो वो फिर आगे आगे आएंगे और बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे कंजर्वेशन एक्शन प्लान। थैंक यू वेरी मच। धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतना अच्छा प्रेजेंटेशन दिया है और इतनी सरल भाषा में कि मुझे ऐसा लग रहा था कि आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं। रियली आज तो मुझे ऐसा लग रहा था कि आप हम सबकी क्लास ले रहे हैं, मतलब पूरा आपने पूरा ओरिजिन से लेकर के कि कैसे जो मैराइन वाटर था वो फ्रेश वाटर में कन्वर्ट हुआ और वहाँ पर ये डॉल्फिन्स रह गई और उन्होंने कैसे एडाप्ट किया अपने आप को सर्वाइव करने के लिए। वाह सर, मज़ा आ गया। सो रियली मतलब मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरे रिटायरमेंट के साथ साथ मैं फिर से आज स्टूडेंट बनी हूँ और ये वाकई में हम सब लोगों के लिए, आज जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं, बिहार के अगर पार्टिसिपेंट्स हैं तो उनको छोड़ करके, हम लोगों के लिए वाकई में आज ये नई जानकारी थी। और सबसे आखिरी में आपकी अच्छी बात ये लगी कि हम लोग इस तरह से प्रोग्राम चलाते हैं, स्टूडेंट्स को अवेयर करते हैं। तो देखिए, मैंने इस वेबिनार के माध्यम से आपको पार्टिसिपेंट्स को जोड़ा आपके लिए कि आप इनको अवेयर करें और आपने बहुत अच्छे से आज अवेयर किया है हम सभी को। तो सर, मैं दिल से आपको धन्यवाद देती हूँ। जिस तरह से आपका प्रेजेंटेशन इतना सिंपल था कि आप हमको पढ़ा रहे हैं, वैसे ही आपकी जो स्लाइड्स थी सर, स्लाइड्स भी बहुत अच्छी थी। यानी मुझे ये लग रहा है कि कुछ बचा ही नहीं,
और क्या बताना चाहिए डॉल्फिन के बारे में, यानी आपने पूरा शुरुआत की कि किस किस से इसकी सिमिलैरिटीज होती हैं और फिर किस तरह से इनमें अंतर होता है, फिर यहाँ से मतलब कितनी क्या इनकी साइज होती है, कैसे इनका ओरिजिन हुआ, फिर इतना बिल्कुल अच्छी तरह से मैमल्स के क्या कैरेक्टर होते हैं, मैमल्स के इनमें क्या कैरेक्टर्स है कि इनमें मेमोरी ग्लैंड्स पाई जाती हैं, फिर मेल फीमेल में उनके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं उनकी जो साइज है, उसका जो स्नाउट होता है, यानी आपने तो रियली आज मजा आ गया सर, यानी मुझे ये लग रहा है कि आज कोई भी पार्टिसिपेंट ऐसा नहीं बचा होगा जो ये न समझ पाया हो कि इसकी ओरिजिन कैसे हुई, इसकी सिमिलरिटी किन किन मैमल्स से किस तरह से होती है, फिर ये किस तरह से डिफर होता है, फिर मेल और फीमेल में क्या अंतर होता है, दोनों की साइज किस तरह से होती, दोनों को कैसे आइडेंटिफाई किया जा सकता है, मतलब वो जो सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म होता है जी, यानी एक्सटर्नली हम देख करके बता दें कि मेल कौन है फीमेल, मेल का जो स्नाउट है वो फीमेल का थोड़ा सा ऊंचा होता है, तो सबसे जो बेस्ट हमको सिंबल मिल गया मेल और फीमेल को आइडेंटिफाई करने का, कि जेनिटल ऑर्गन्स पर तो हम बाद में गए कि उसका जो नाभि है वो कहाँ है और फीमेल के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स कहाँ है और मेल के पास पास में है, फिर वहीं फीमेल में मेमोरी ग्लैंड भी वहीं है, फिर अगर बच्चा हो रहा है तो वो 6 महीने तक उसको दूध पिलाती है, फिर कितने समय में ये सेक्सुअली मैच्योर हो जाती हैं मेल और फीमेल, इसके बारे में आपने बताया, यानी आपने पूरी एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी प्लस उसकी जो इंटरनल एनाटॉमी होती है उसके बारे में सही में बहुत अच्छे से बताया, और ये कहाँ कहाँ किन किन कंट्रीज में पाया जाता है, इंडिया में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, नेपाल में, फिर इंडिया में ये कहाँ कहाँ किन किन नदियों में पाया जाता है, इसकी आपने हमको जानकारी दी, और दूसरा आपने बताया कि यदि डॉल्फिन कहीं सर्वाइव कर रही है, ये है कि वहाँ का जो पानी है वो साफ सुथरा है, शुद्ध पानी है वहाँ का, और वहाँ की जो फूड चेन है वो वेल एस्टेब्लिश्ड है, तो वहाँ का जो एक्वेटिक फना है वो रीच है, इसकी जानकारी आपने दी, फिर उसके बाद में आपने मेल और फीमेल की लेंथ के बारे में बताया, गेस्टेशन पीरियड मतलब जो फीमेल लेडी है उसमें 9 महीने लगते हैं और इसमें 10 महीने लगते हैं, यानी रियली मुझे तो बहुत मजा आ गया, और निश्चित ही सभी पार्टिसिपेंट्स ने आज इसको एंजॉय किया है सर, इस नई जानकारी को, लाइफ साइकिल का आपने बताया कि ये इनकी जो लाइफ साइकिल होती है वो 28 ईयर्स होती है, इनका विजन धीरे धीरे डीजनरेट हुआ, और जैसे जैसे इनका विजन डीजनरेट हुआ तो इनका जो हियरिंग पावर था वो बढ़ गया, नेचुरली है कि जो हम डिप्सी एडाप्टेशन देखते हैं तो डिप्सी एडाप्टेशन में भी कि उनका जो विजन होता है वो डिप्सी प्रेशर की वजह से डीजनरेट होकर के और उनका जो हियरिंग पावर होता है वो ज़्यादा हो जाता है, तो ऐसे ही इनमें भले ही ये डिप्सी में नहीं रहती हैं लेकिन इनका जो विजन है वो डीजनरेट होने के बाद में इनका जो हियरिंग पावर था वो बहुत अच्छा हुआ, जो इको लोकेशन के काम आता है, पावरफुल इको लोकेशन के रूप में काम करता है, जो इसको भोजन को सर्च करने में मदद करता है, और आई थिंक सर ये सेक्सुअली जो सर्च करना होता है मेल और फीमेल को तो उसको भी ये मदद करता होगा कि मेल कहाँ और फीमेल कहाँ, तो इस तरह से इनको रात और दिन का, ये मुझे बहुत एक नई जानकारी लगी कि इनको रात और दिन का भी एहसास होता है कि अभी रात है कि दिन है, और आपने बताया कि IUCN डेजर्ट स्पीशीज के रूप में डिक्लेयर किया है, और आपने ये जो इसके जो बच्चे होते हैं उनकी कितनी लेंथ होती है इसके बारे में जानकारी दी है, और ये बड़ा साइज का भोजन नहीं ले पाती क्योंकि इनका जो गुलेट होता है वो छोटा होता है, फिर उसके बाद में आपने जो बहुत अच्छी बात बताई सर कि आप जो एक बहुत बड़ा
काम कर रहे हैं कि सरकार और मछुए के बीच में जो कनेक्टिंग लिंक के रूप में काम कर रहे हैं, रियली सर ये जो आप कनेक्टिंग लिंक का काम कर रहे हैं सर, मैं ये सोचती हूँ कि आप ये बहुत ही पुण्य काम कर रहे हैं सर, सभी के लिए, मतलब जो मछुआरे हैं उनको जो कमियां हैं तो उन कमियों को आप पूरा कर रहे हैं राशन कार्ड के माध्यम से, एजुकेशन के माध्यम से, तो एक जो एफिनिटी हो जाती है आपके डिपार्टमेंट के प्रति उन मछुआरों की कि अरे साहब तो हमारी इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं, तो फिर साहब आपकी डॉल्फिन को हमको किस तरह से बचाना है, तो जो दूसरे मैडम हमने देखा ये दो महीनों का अनुभव मैं बता रहा हूँ कि जहाँ 10 मछुआरे 20 मछुआरे भी नहीं आते थे, जब हमने उनके राशन कार्ड पर काम करना शुरू किया, जब उनके बच्चों के बीच में इंटर स्कूल कंपटीशन स्टार्ट कराया, उनके लड़कियों के लिए हमने कोई और सैनिटेशन का जब व्यवस्था शुरू कराया, और ये सब सरकार के प्रोग्राम्स हैं, लेकिन चूंकि गाँव के मछुआरों जो ऐसे गरीब मछुआरे हैं उनके पास सरकार के कार्यक्रम नहीं जा पाते हैं, तो हम सिर्फ वहाँ पहुँचाए हैं, तो आप बिलीव नहीं करेंगे, कल ही मैंने आपको कहा था ना कि आज मछुआरों के साथ मेरा इंटरेक्शन है, 250 मछुआरों को मैंने बुलाया था, 250 मछुआरे आए और हमने 200 टी शर्ट बांटने की व्यवस्था की थी, हमको 250 टी शर्ट व्यवस्था करनी पड़ी, तो इट वॉज ए ग्रेट सक्सेस। जी जी, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया, मतलब इसमें देखिए इस काम हो रहा है कि उन्होंने जो सुविधाएं चला रखी है, अब यहाँ पर देखिए कि जो वुमन एम्पावरमेंट है उसको भी थोड़ा सा जागरूक होना चाहिए कि इन मछुआरों की जो बच्चियां हैं उनको सफाई के लिए किस तरह से सर उनको भी जोड़िए आप सर, जुड़ी हुई है। जी जी गाँव में जो सैनिटेशन का व्यवस्था है या गवर्नमेंट जो है कुछ पैड्स वगैरह दे रहे हैं, तो उन लड़कियों को भी मैं वहाँ के जो प्रधान है मैंने उनको कहा है, या मछुआरे जो बच्चे पढ़े लिखे हैं उनको मैं अपने ऑफिस में बुलाता हूँ और उनको मैं बताता हूँ कि क्या क्या हमारे यहाँ दिक्कत है, क्योंकि हर एक मछुआरे से बात नहीं कर सकता सर, इन मछुआरों से हमको जो बहुत बड़ा फायदा है, ये जो एंटी एलिमेंट्स सोशल एंटी एलिमेंट्स है सर, जो ये इलेक्ट्रो करंट और इस तरह की जो एक्टिविटीज इन्वॉल्व कर रहे हैं, या जो दूसरे इस तरह के लोग हैं जो डॉल्फिन का गैर कानूनी तरीके से शिकार करके और उसकी पॉपुलेशन को कम कर रहे हैं, तो ये मछुआरे आपको इसकी भी सूचना देते रहेंगे और ये खुद भी जागरूक है कि हमको इस एनिमल को संरक्षण करना है, इसका कंजर्वेशन करना है। बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया, और आप लोगों आपने दूसरे भी कई चीज़ें हमको जानकारी दी, जैसे डाइवर्शन ऑफ रिवर वाटर फॉर इरीगेशन, इसके लिए भी जागरूकता होना जरूरी है कि कहाँ कितने पानी की ज़रूरत है, और फ्रेगमेंटेशन ऑफ रिवर के बारे में बताया, पोल्यूटेंट्स के बारे में बताया, अंडर वाटर नाइस पॉल्यूशन के बारे में बहुत अच्छी जानकारी दी कि इसका प्रभाव इनके लोकेशन पर पड़ रहा है डॉल्फिन के, तो जहाँ एक और विजन खत्म हो गया उनका, अगर ये इकोलोकेशन पावर भी खत्म हो गया तो फिर निश्चित ही डॉल्फिन को बचाना बस में नहीं रहेगा, तो इस बारे में हम सभी को बहुत गंभीरता से विचार करना चाहिए, ये सिर्फ बिहार के लोगों का या जहां डॉल्फिन पाई जाती है सिर्फ उनका ही कर्तव्य नहीं बनता है, इस जो ई अवेयरनेस प्रोग्राम हम चला रहे हैं जिसमें कि सभी स्टेट के पार्टिसिपेंट्स सम्मिलित हुए हैं, तो मैं आप सभी से ये निवेदन करना चाहती हूँ कि आपने आज जो के साइंटिफिक लेक्चर के माध्यम से सुना है, आप ये जागरूकता अपने समाज में फैलाएं, अपने स्टेट में फैलाएं, ताकि हम इस जो एक तरफ से हम ये कह रहे हैं कि डॉल्फिन वहाँ रहता है जहाँ पर कि पानी स्वच्छ रहता है और ये हमारे राष्ट्र की धरोहर है, तो इस राष्ट्र की धरोहर को हमको बचा के रखना है, तो ये बहुत जरूरी है कि हम इन चीजों का ध्यान रखें। दूसरा क्लाइमेट चेंज का भी बहुत ज्यादा इस पर प्रभाव पड़ रहा है, तो हम इस तरह के
जो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं उसका मुख्य उद्देश्य यही है कि हम इकोसिस्टम को, हमारे नेचर को बचाएं, हमारे बायोडायवर्सिटी कंजर्वेशन को बचाएं और इस तरह से जो क्लाइमेट चेंजेस हो रहे हैं उनको बचाने में हम मदद कर सकें। तो सर ने टूरिज्म एक्टिविटीज़ के बारे में भी बताया कि किस तरह से जो नेचुरल हैबिटेट से वो प्रभावित हो रही हैं डॉल्फिन की, आपने सरकार जानकारी दी, ये सब चीज़ें बहुत जो आप लोग, आपका डिपार्टमेंट कर रहा है सर, मैं आप लोगों को सैल्यूट करती हूँ, आज मैं आप लोगों को सैल्यूट करती हूँ कि ये हमारा जो नेशनल एक्वेटिक एनिमल है ये हमारे राष्ट्र की धरोहर है। ये सिर्फ जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया पटना का, बिहार सरकार का ही काम नहीं है, हमारे राष्ट्र के जितने भी स्टेट्स हैं उन सभी स्टेट्स की गवर्नमेंट का काम है और हम सब नागरिकों का कर्तव्य बनता है कि इस नेशनल एक्वेटिक एनिमल को बचाने का जिम्मा हम हमारे ऊपर लें। तो सर आज बहुत अच्छी जानकारी हमें दी है, हम आपकी और किस तरह से मदद करके इस नेशनल एक्वेटिक एनिमल को हम बचा सकते हैं आप हमें बिल्कुल आदेशित कीजिए। और मैं सभी पार्टिसिपेंट से फिर से इस गवर्नमेंट कॉलेज, गवर्नमेंट गर्ल्स पीसी कॉलेज के जो वर्चुअल प्लेटफॉर्म है इससे आप लोगों से निवेदन करती हूँ कि ये हमारा नेशनल एक्वेटिक एनिमल है और हम सभी का कर्तव्य बनता है इस एनिमेशन करना। तो सर मैं फिर से आपको सैल्यूट करती हूँ मेरी तरफ से भी और मेरी संस्था की तरफ से भी, और आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार मानती हूँ कि आपने जिस सरल तरीके से आज हमको इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी है, मैं आपका सही में दिल से आभार मानती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद सर। नाउ फॉर फर्दर कंडक्शन ऑफ द प्रोग्राम वी इनवाइट मिस श्वेता गीत मैडम। She is faculty of biotechnology department of our college. Over to you, Shweta madam. Thank you so much, ma'am. A very good noon to all. I thank the convener of the program to give me opportunity to propose a vote of thanks on behalf of Government Girls PG College Ujjain. First off, I thanks to our invited speaker, Dr. Gopal Sharma, scientist and joint director, Geological Survey of India, Government of India, Patna, Bihar, who despite his busy schedule has found time to grace us with the shower of knowledge. You told us why dolphins is so important for us. You shared important and interesting facts about dolphins and their role in wildlife conservation. Thank you so much, sir. We are grateful to our principal, Dr. H.L. Anijwal, for his continued motivation and support. I extend my heartfelt thanks to the convener of the 7 days National E-Awareness Program on Wildlife Conservation in India, the changing paradigm for his commitment, kindness, and vision, which always encourage us. I thank Dr. K.K. Kumbhakar, sir, for introducing our guest speaker to the audience. I would like to thank Dr. Shashi Prabha, ma'am, for conducting the proceeding of the program. I thank all the technical members associated with the conducting the program. Last but not the least, I thank all the participants for making this program great success. Once again, I thank you all for your kind cooperation. Thank you all. Thank you, Shweta madam. By this, we conclude today's session. We will meet again tomorrow at 11 a.m. Feedback link is being shared in chat box. Kindly fill it and submit before leaving. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. Feedback link चैट बॉक्स पर आप लोगों को प्रोवाइड की जा रही है। फीडबैक लिंक को भरिए, केयरफुली भरिए, उसमें आपका ईमेल आईडी जरूर सही से डालें
गलत न डाले, उसके बाद ही आप लोग मीटिंग को लीव करिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, थैंक यू सर। बहुत जल्दी मुलाकात होगी सर आपसे, आप जब भी उज्जैन आए जरूर मेरे घर आए सर। थैंक यू।